एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज हम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि ये टॉपिक हमारा 11th में भी आता है, 12th में भी आता है, बीएससी और एमएससी में भी आता है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस वीडियो में हम दो टॉपिक डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है फर्स्ट ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर एंड सेकंड है heisenburg अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसके एग्जाम में आने के चांसेस 100% होते हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्टिंग करते हैं ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर के साथ। तो ये जो कॉन्सेप्ट है, ये एक साइंटिस्ट ने दिया था, जिस साइंटिस्ट का नाम था लुइस डी ब्रोगली। जिस साइंटिस्ट का क्या नाम था? लुइस डी ब्रोगली ने हमें ये कॉन्सेप्ट दिया था। उन्होंने बताया था कि जैसे इलेक्ट्रॉन होता है, वो एज ए पार्टिकल भी बिहेव करता है और एज ए वेव भी बिहेव करता है। कैसा नेचर शो करता है? ड्यूअल नेचर शो करता है। सेम जो मटेरियल ऑब्जेक्ट होते हैं ना, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, वो भी कैसा नेचर शो करते हैं? ड्यूअल नेचर शो करते हैं, मतलब कि एज ए पार्टिकल भी और एज ए वेव भी। तो इन्होंने ये बोला था। इस थ्योरी को उन्होंने प्रूफ कैसे किया? उन्होंने ये किया कि जो हमारे पास आइंस्टाइन थ्योरी होता है, चलो मेरे को कमेंट करके बताओ कि आइंस्टाइन इक्वेशन क्या होती है। मैं तो यहाँ पे लिख दूंगी, लेकिन तुम लोग भी मुझे बताना क्या होती है। आइंस्टाइन इक्वेशन होती है हमारे पास ई इज इक्वल टू में mc स्क्वेयर। हेयर ई इज एनर्जी, एम इज मास एंड सी इज वेलोसिटी। सी किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हमारे पास ये आइंस्टाइन इक्वेशन होते हैं ई इज इक्वल टू में mc स्क्वेयर और अकॉर्डिंग टू प्लैंक क्वांटम थ्योरी एनर्जी क्या होती है? ई इज इक्वल टू में क्या होता है हमारे पास? बताओ। एच न्यू। एच क्या होता है? प्लैंक क्वांटम कांस्टेंट होता है। न्यू क्या होता है? फ्रीक्वेंसी होती है। कौन सी थ्योरी? प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी। कौन सी थ्योरी? प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी। तो हमारी इस थ्योरी के अकॉर्डिंग क्या होता है? ई होता है वह एच न्यू के इक्वल। अब आप मुझे ये बताओ, अपन इसको फर्स्ट इक्वेशन का नाम देते हैं और इसको अपन दे देते हैं सेकंड इक्वेशन का नाम दे देते हैं। तो जब इनकी हमारे पास लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है, तो हमारे पास राइट हैंड साइड भी इक्वल होगी। तो अपन इससे क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं? अपन लिख सकते हैं ना mc स्क्वेयर इज इक्वल टू में एच न्यू। हम लिख सकते हैं ना, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ये तो हमारा पर ये भी एनर्जी के इक्वल है, ये भी हमारा एनर्जी के इक्वल। तो हर किसी को पता है ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। और हमें ये पता है कि जो न्यू होता है, फ्रीक्वेंसी होती है, वो क्या होती है? सी अपॉन में लैम्डा। ये भी सबको पता है ना कि न्यू इज इक्वल टू में क्या होता है? सी बाय लैम्डा होता है। तो अपन यहाँ पे न्यू की वैल्यू यहाँ इसमें पुट कर सकते हैं ना, न्यू सी बाय लैम्डा। तो अपन न्यू की वैल्यू इसमें पुट कर देंगे तो क्या आएगा? एम सी स्क्वेयर इज इक्वल टू में एच सी बाय लैम्डा। एक सी से एक सी कैंसिल, एम सी इज इक्वल टू में एच बाय लैम्डा। ओके। और हमें निकालना क्या है? लैम्डा। तो लैम्डा की वैल्यू क्या आ जाएगी? एच अपॉन में एम सी। ये इसको अपन क्या कहते हैं? डी ब्रोगली वेवलेंथ। क्या कहते हैं इसे? डी ब्रोगली वेवलेंथ। क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, जब मैंने बोला था कि कौन से साइंटिस्ट ने दी थी? लुइस डी ब्रोगली। तो इसने अपने नाम पे इस वेवलेंथ को बोल दिया डी ब्रोगली वेवलेंथ। यहाँ तक आई थिंक किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, क्योंकि मैंने बहुत धीरे धीरे समझाया है। एक बार मैं फिर से आपको शॉर्ट रिविजन करवा देती हूँ कि जो ये ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर था, एक साइंटिस्ट ने दिया था, जिस साइंटिस्ट का नाम था लुइस डी ब्रोगली। इसने बोला था कि जैसे इलेक्ट्रॉन होता है हमारा, वो पार्टिकल भी नेचर शो करता है, वेव भी नेचर शो करता है, वैसे ही सब मटेरियल पार्टिकल कैसा नेचर शो करते हैं? सब मटेरियल ऑब्जेक्ट कैसा नेचर शो करता है? पार्टिकल भी और वेव भी। तो उन्होंने क्या किया? इसका डेरिवेशन प्रूफ करने के लिए आइंस्टाइन इक्वेशन लिया। आइंस्टाइन इक्वेशन हमारे पास क्या होते हैं? ई इज इक्वल टू में एम सी स्क्वेयर। और प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी के अंदर एनर्जी किसके इक्वल होती है? एच न्यू के इक्वल होती है। तो हमारी जब राइट हैंड साइड इक्वल है, तो हमारे लेफ्ट हैंड साइड इक्वल है, तो हमारे पास राइट हैंड साइड भी इक्वल हो जाएगी। तो हमने क्या किया? एम सी स्क्वेयर इज इक्वल टू में एच न्यू किया। यहाँ से न्यू हमारे पास क्या होता है? सी बाई लैम्डा। यहाँ हेयर इज सी इज वेलोसिटी, न्यू इज फ्रीक्वेंसी एंड लैम्डा इज वेवलेंथ। तो हमने यहाँ पे न्यू की वैल्यू पुट कर दी। एम सी स्क्वेयर इज इक्वल टू में एच सी बाई लैम्डा। एक सी से एक सी कैंसिल, तो एम सी इज इक्वल टू में एच बाई लैम्डा। हमने लैम्डा की वैल्यू निकाल ली, एच बाई एम सी। हेयर लैम्डा इज डी ब्रोगली वेवलेंथ। ओके, क्लियर। तो देखो हमारे पास क्या आ गया? लैम्डा इज इक्वल टू एच अपॉन में एम सी आ गया। लेकिन जो इक्वेशन है सिर्फ किसके लिए? फोटोन के लिए है। लेकिन हमें तो सिर्फ हमने क्या बोला था ऊपर की सब मटेरियल ऑब्जेक्ट के लिए। तो अपन क्या करेंगे? सी को किससे रिप्लेस कर देंगे? वी से रिप्लेस कर देंगे। तो क्या बन जाएगा? एच अपॉन में एम वी। और एम वी किसके इक्वल होता है? बताओ।
mv किसके इक्वल होता है, मोमेंटम के इक्वल होता है। तो अपन क्या करेंगे, लैम्डा इज इक्वल टू में h अपॉन में p। यहाँ तक किसी को कोई डाउट हो, इसको कैपिटल P से नोट करेंगे तो h अपॉन में p आ जाएगा हमारे पास। तो हमारे पास ये आ गया डी ब्रोगली वेवलेंथ। ओके, तो अभी हम इसके ऊपर एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं। न्यूमेरिकल भी इसके इम्पोर्टेंट होते हैं, तो हम इस टॉपिक का एक न्यूमेरिकल कर लेते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसमें हमारे पास एक न्यूमेरिकल है कि एक इलेक्ट्रॉन है वो किस स्पीड से मूव कर रहा है, वो 1% ऑफ स्पीड ऑफ लाइट से मूव कर रहा है, और इलेक्ट्रॉन का मास हमें पता है यही होता है 9.1 इंटू 10⁻³ kg। तो सबसे पहले हमने क्या किया, स्पीड ऑफ लाइट लिखी। तो स्पीड ऑफ लाइट क्या होता है, 3 इंटू में 10⁸ मीटर पर सेकेंड। इसका क्या है, 1%। तो यहाँ से हमने 1% निकाला, क्या आ गया 3 इंटू में 10⁶ आ गई। उसके बाद हमने क्या किया, लैम्डा में निकालना है, एच की वैल्यू क्या होती है 6.6 इंटू 10⁻34। यहाँ पे हमने एम की वैल्यू पुट की और वी की वैल्यू पुट की, और इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा 2.453 इंटू 10⁻10 है ना। इजी मुझे नहीं लगता, क्योंकि हमें इसमें सिर्फ डायरेक्ट वैल्यू पुट करनी है। हाँ मैं मानती हूँ भाई कैलकुलेशन में टाइम लग सकता है, तो बस उसमें ध्यान रखना। बाकी आपके न्यूमेरिकल ऐसे ही आएंगे, सीधा वैल्यू बस निकालो और वैल्यू पुट करो और कैलकुलेशन करो। ओके, तो क्योंकि मैंने कैलकुलेशन जानबूझ के नहीं करवाया, क्योंकि अगर मैं करवाऊंगी तो मेरी वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, और जो मैं नेक्स्ट टॉपिक जो करवाना चाहती हूँ वो मेरा रह जाएगा। तो हम जल्दी से चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, और जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो हमारा है heisenburg अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा heisenburg अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल। तो ये प्रिंसिपल क्या कहता है, ये प्रिंसिपल ये कहता है कि जो भी माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स होते हैं ना, उनका हम एक साथ ना तो मोमेंटम कैलकुलेट कर मतलब कि एक साथ, मतलब कि पोजीशन और मोमेंटम उन दोनों का हम एक साथ कैलकुलेट नहीं कर सकते। जैसे आपने अगर पोजीशन बहुत एक्यूरेटली के साथ कैलकुलेट कर लें तो आप मोमेंटम नहीं कर पाओगे। अगर आपने मोमेंटम कैलकुलेट कर लिया एक्यूरेट तो अपन पोजीशन नहीं कर पाओगे। किसका, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स का। हम ध्यान रखना, मैं यहाँ पे मैक्रोस्कोपिक नहीं बोल रही, मैं यहाँ पे माइक्रोस्कोपिक बोल रही हूँ। कितने पार्टिकल्स होते हैं अपने पास, 2 टाइप के पार्टिकल्स होते हैं, एक तो माइक्रोस्कोपिक और मैक्रोस्कोपिक। जो माइक्रोस्कोपिक होते हैं वो बहुत छोटे होते हैं, जिनको अपन नेकेड आई से नहीं देख सकते। जो मैक्रोस्कोपिक होते हैं वो बड़े होते हैं। तो इन्होंने बोला ये सिर्फ जो प्रिंसिपल है ये सिर्फ माइक्रोस्कोपिक के ऊपर ही एप्लीकेबल है। तो अपन ने यहाँ पे मैंने क्या समझाया आपको, मैंने समझाया कि जो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स होते हैं ना, उनका हम पोजीशन और मोमेंटम एक साथ एब्सोल्यूट एक्यूरेसी के साथ कैलकुलेट नहीं कर सकते। तो यहाँ पे इसका मैथमेटिकल होता है डेल एक्स इंटू में डेल पी ग्रेटर देन और इक्वल टू में h अपॉन में 4 पाई। यहाँ तक किसी को कोई डाउट हो तो बता सकते हो मुझे। डेल एक्स इंटू में डेल पी ग्रेटर देन और इक्वल टू में h अपॉन में 4 पाई। हियर डेल एक्स इज अनसर्टेनिटी इन पोजिशन एंड डेल पी इज अनसर्टेनिटी इन मोमेंटम। ठीक है, उसके बाद हमारे पास ये मैथमेटिकल आ गया। बस यही बोलते हैं, इसमें हमारा डेरिवेशन तो कुछ है ही नहीं। उसके बाद इस पर एक न्यूमेरिकल्स कर लेते हैं। न्यूमेरिकल भी इसके इम्पोर्टेंट है। जैसे कोई भी पार्टिकल्स है उस न्यूमेरिकल कर लेते हैं। हमारे पे डेल एक्स हमें निकालना है, डेल पे गिवन है 3.3 इंटू 10⁻⁻2 और h हमारे पास यही होता है। तो उसके बाद हम हमारी वैल्यू में पुट करेंगे। तो डेल एक्स हमें निकालना है, डेल पे की वैल्यू पुट करेंगे 3.3 इंटू 10⁻⁻2 इज इक्वल टू में h की वैल्यू 6.6 इंटू में 10⁻34 4 इंटू में पाई की वैल्यू 3.14। आप इसे जब कैलकुलेट करोगे तो आपके पास डेल एक्स की वैल्यू आ जाएगी। तो आई थिंक मुझे नहीं लगता आपको इन दोनों टॉपिक में कोई डाउट होना चाहिए, क्योंकि मैंने बहुत ही इजी तरीके से समझाया। और अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करना, लाइक करना ना भूलें। और अगर आप चाहते हो कि मैं इस टाइप की वीडियो और बनाऊं तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि आपको किस टॉपिक में प्रॉब्लम आ रही है और मैं किस टॉपिक की वीडियो आपके लिए बनाऊं, किस तरह आपकी हेल्प कर सकूं। ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।